अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद रज़ा और आप देख रहे हैं रज़ा इलेक्ट्रॉनिक्स। जैसा कि दोस्तों आपने देखा कि ये पेडिस्टल फ़ैन में एक तरह की आवाज़ हो रही है, तो ये आवाज़ क्यों हो रही है और इसे कैसे दुरुस्त किया जा सकता है, तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बातचीत करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम इस पंखे की जाली को उतारेंगे और उसके बाद देखेंगे कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। जैसा कि दोस्तों मैंने इसकी जाली को उतार दिया है और अब आप देख सकते हैं ये पर है और आपको मैं ये दिखाना चाह रहा हूँ कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। ये देखें दोस्तों, ये घुमाने से ऐसा लग रहा है जैसे इसकी बेरिंग कट गई है या बेरिंग टूट गई है या शाफ्ट कटा हुआ है। दोस्तों इसका फ़ाल्ट ये है कि ना इसकी बेरिंग ख़राब है ना इसकी शाफ्ट कटी हुई है। इसमें जो ख़राबी है वो ये है कि ये पर के जो ये देख रहे हैं ये कैप है, इसमें से आवाज़ आ रही है। ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि हमेशा कोई बड़े ख़राबी की वजह से ही पंखे में आवाज़ होती है। बाज़ औक़ात छोटी मोटी ख़राबी होने की वजह से भी या पर लूज़ होने की वजह से भी ये आवाज़ होती है। तो हमें पहले बेसिकली काम करना चाहिए। बुनियादी तौर पे जो बाहर की चीज़ें हैं उन्हें चेक करना चाहिए। अगर हम डायरेक्ट इसे खोल के और इसे बनाना शुरू कर देंगे और अंदर की बेरिंग को खोल देंगे तो उससे हमें फ़ॉल्ट का पता नहीं चलेगा। कोई भी चीज़ की रिपेयरिंग का तरीक़ेकार यही होता है कि पहले हम शुरुआत से काम को देखें। जैसे मैंने अभी जाली खोला तो सबसे पहले मेरी नज़र इस पे गई कि ये देखें यहाँ पे लूज़ है, तो यहाँ हम पर को खोल के इसे हम टाइट कर देंगे तो ये हमारा ये फ़ॉल्ट दूर हो जाएगा। तो पहले हम इस पर को खोलते हैं। दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने पर की सेटिंग का भी तरीक़ाकार दिखाया था कि पेडिस्टल फ़ैन अक्सर वो हिलने लगती है, उसका पर को सेट करने से वो सही हो जाता है। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, तो आप वो देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, इसको टाइट करने के लिए हमें इसके पिछले जो ये लाक बने हुए इन लाक को इस तरह से थोड़ा सा घुमा देना है। ये देखें मैंने लाक को सबको टाइट कर दिया है। अब देखें किसी तरह की कोई आवाज़ नहीं है। तो बस ये इतना सा काम था दोस्तों जिसकी वजह से ये पंखा आवाज़ कर रहा था और वैसे गुमान में हो रहा था ये कि शायद इसकी बेरिंग कटी हुई है या फिर शाफ्ट। तो ना इसकी बेरिंग कटी है ना शाफ्ट कटी है, सिर्फ ये जो ऊपर का कैप है जो इस ब्लेड के कैप लगे हुए हैं तो इसमें ये फॉल्ट था, ये लूज़ हो गई थी। तो हम इसे दोबारा लगा देते हैं। तो अब मैं इसकी जाल भी लगा देता हूँ। जैसा कि दोस्तों ये पेडिस्टल फ़ैन रिपेयर हो चुका है और इसकी आवाज़ सही हो चुकी है। हम इसे चला के चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें किसी तरह की कोई आवाज़ नहीं है, सिर्फ़ एक छोटी सी ख़राबी थी वो मैंने आपको दिखाया और वो दुरुस्त कर दिया गया। दोस्तों बाज़ औक़ात छोटी सी ख़राबी होती है और समझ में ना आने की वजह से बंदा जो है वो पूरी फ़ैन को खोल देता है, फिर भी फ़ॉल्ट दूर नहीं होता है। तो दोस्तों जब भी काम करें बेसिक की बुनियाद पे करें, शुरू से देखें कि शुरू से देखते हुए आप जाएंगे तो फ़ॉल्ट आपको सही समझ में आ जाएगा।
तो ये था दोस्तों पेडिस्टल फ़ैन की रिपेयरिंग का तरीक़ाकार जो आपने देखा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कर दें कि मेरी नई आने वाली वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। तो दोस्तों अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपनी दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। ऐसे ही मालूमाती वीडियो के साथ फिर मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।